appreciate creativity of Pakistan. Okay, that's great. OMG, I don't know your moon kaisa hai. This is from our South Asia. Why no one is talking about it? Great job, Pakistan. Love from Bangladesh. Mm. Oh my God. Bangladesh, so India, this and Pakistan. Trolling, ये तो अच्छी comments. ये तो अच्छी comments हैं. तो यार because trolling. हमें मिल ही नहीं रहते. हमें मिल ही नहीं रहते. I love how you're saying कि हमें मिल ही नहीं रहते. तो हमने बोला भाई जो मिल रहे वो ही लगा दो. यार जब बुरा है नहीं क्या? बहुत आला. That's a mashallah. मुबारक हो यार. तो आप बताएं ये जो इतने बच्चे हैं because I think this is also another way for jobs. ऐसी projects और बनेंगी लोग को jobs मिलेंगी and they will make from their you know creativity. So आप क्या बोलेंगे? I would say कि जो बच्चों में जो talent होता है उसको nurture करना बहुत ज़रूरी होता है. If they're fond of drawing, let them keep drawing. शुरू से इनको दबाए नहीं. And let if they aren't bothering anyone, let it grow naturally and see what happens. मेरे माँ बाप ने मेरे साथ यही किया था. They let me do my own thing. But alhamdulillah, I come from a family which is in the creative arts. So does Dino. तो मतलब ज़िया मोहिउद्दीन मेरे दादा मामू हैं. His father was a music professor. वो violin बजाते थे. My cousin Umar Riaz works with one of the greats of Hollywood, Terrence Malick. My father was an actor for the longest time. Grips Theatre Group में Khalid Anam साहब के साथ. So my mother is an artist. And so all of these There's people art in your blood, alhamdulillah brother. So I'm grateful for that. But iski the other side of this is ke jab bhi main kuch banata tha ghar pe, it would always be acha tum acha kar rahe ho, but it's not as good as your cousin, your this that. So matlab us tarah ke it lit a fire in me jab main chota tha ki acha main bhi acha kaam banaunga. But the greatest thing my parents ever did for me is unhone mujhe chhod diya tha. उन्होंने कहा था जो भी तुम्हें बनाना है बस दिल लगा के बनाओ, एंड एज लॉन्ग एज इट्स नॉट बिकमिंग अ हिंड्रेंस ऑन एनीथिंग करते रहो. फिर मैं टेड पे पहुंच गया म्यूजिक के साथ और फिर एनिमेशन स्टूडियो में खोल सके. सो एवरीथिंग हैपेंड वेरी ऑर्गेनिकली. आई विल से वन थिंग दैट मोस्ट पेरेंट्स आर राइट जब वो लोग बच्चों से कहते हैं कि फोकस ऑन अ करियर दैट विल बी मोर स्टेबल. बिल्कुल सही कह रहे हैं. बट डोंट हिंडर द चाइल्ड्स टैलेंट. तो जब कोई चीज बेहतर हो रही होती है तो कुछ लोग बैठे बिठाए झल भी रहे होते हैं. और एक चीज ये पाकिस्तान में तो ये एक आदत होती है दैट अच्छी चीज को पहले हम नुकसान उसका नुक्स पहले उठाएंगे. And then we will go in praising. कोई बात नहीं. So yes, fake reviews. It's a copy of a Chinese movie. अच्छा. Okay. The story was very confusing. Had no clear direction. Animation. Story was very confusing. It had no clear direction. Yeah. Why? There's I don't know. It also depends on your mind. अगर कोई इंसान अंडरस्टैंड कर पाता है कोई नहीं कर पाता. I'm surprised they would say it's a copy of Chinese movies. Do Chinese make like this level of animation? There was one amazing animation that came out of China, Big Fish and Begonia. Yes. That project actually motivated me a lot while we were on this journey. So, but that film was nothing like our film. That was a very fantastical film and an amazing movie. So, I mean, story confusing. I don't know. But I think no, I can understand कि लोगों को story confusing क्यों लगी and that's why. Actually, मैं आपको बताता हूँ मुझे जो लगता है ना मेरे साथ हुआ अपना एक आपको बताता हूँ example कि I saw the movie first in English and then I saw the movie in Urdu. And I saw the movie three times. I've seen the movie three times, right? So I saw it in English, then I saw it in Urdu, which was a screening we did for industry people, and then we did another screening which was the premiere. So पहली दफा जब मैंने देखी तो obviously मैं बड़ा emotional हो गया क्योंकि emotional movie थी. मैं और वो एक दूसरे को रोना शुरू हो गए. You know, that was the English version. Then I saw the second time. I was like, "अच्छा, ये scene है." And then मुझे एक चीज समझ आई. फिर third जब मैंने देखा, तब जाके मुझे एक और चीज नई चीज पता चली. तो ये इस film में जो मुझे जो सबसे मज़े की चीज़ लगती है. हमें भी बता दो, खुद ही बोले, पता चली. नहीं क्योंकि spoilers नहीं. Spoiler alert! I can't give spoilers. यार आप खुद जाके देखिए. Hint दे दो. यार it's okay. Salt Bay वाला. मैं आपको बताता हूँ. मैं आपको बताता हूँ. Okay, so पहली दफे मैंने फिल्म जब देखी तो मैं सिर्फ एनिमेशन देख के लेवल ऑफ म्यूजिक सुन के लेवल ऑफ आवाजें सुन के बेसिकली द होल पैकेज मूव्ड मी सो मच दैट इट मूव्ड मी टू टीयर्स. द सेकंड टाइम आई सॉ इट बिकॉज एंड आई वाज एक्साइटेड बिकॉज वी वर यू नो इट वाज आवर वॉइसेस
एंड आई रिमेम्बर दैट आई वाज ओनली फोकस्ड ऑन कि हाँ हम लोगों का काम अब कैसा लग रहा है कि हम लोग सीन्स अब सारे एक साथ आएंगे तो इट वाज अ डिफरेंट एक्सपीरियंस एंड उसमें जाहिर है एंडिंग वाज रियली इमोशनल बिकॉज एंडिंग में एक सीन है जो कि मूरो ने शाउट आउट टू मूरो उसने कमाल काम किया है एंड के जो आखिरी 10-15 मिनट हैं वो ऐसे हैं कि मतलब हिल जाएगी आवाम और हिल चुकी है आवाम जब मैंने तीसरी दफ़ा फिल्म देखी तो फिल्म का एक बहुत जो क्लाइमेटिक एक एलिमेंट है जो एक जो मैंने पहले नोटिस नहीं किया था एक छोटा सा उसमें सीन है छोटा सा है बिल्कुल इतनी सी बात है लेकिन वो जब मैंने नोटिस की तीसरी दफ़ा तो मैंने कहा है एंड आई रिमेंबर आई टोल्ड हिम आई वाज लाइक कि अब मुझे समझ आया कि क्या हुआ है सो इट वाज एंड ही देन ही कंफर्म्ड इट कि हाँ ये हुआ है तो आप जब ये फिल्म देखते हैं तो बहुत सारे लोगों को इनिशियली शायद ये फिल्म जब वो देखेंगे तो हो सकता है कि मे बी दे इट्स टू ओवरवेलमिंग फॉर देम बट आप अगर ये फिल्म दोबारा देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि हर दफ़ा आपको कुछ ना कुछ नया नजर आएगा इस फिल्म में आपकी दोस्त की तो शादी हो गई हाँ भाई अनुष्या अश्रफ की शादी हो गई दोस्तों What a year 2024 भाई क्या बात है 2025 जीनो की शादी होने वाली है जीनो घोड़ा चढ़ेगा घोड़ी चढ़ेगा देखिए मेरी बात सुने मैंने क्योंकि आजकल आपको पता है ग्लास वर्कर के जरिए इंडिया में बड़ी बातचीत हो रही है तो मैंने सोचा कि मैं सोनम बाजवा को उसकी क्लिप भेजूं और बोलूं मैं इस फिल्म का हिस्सा हूं अगर तुम चाहो तो मेरी जिंदगी का भी हिस्सा बन सकती हो लेकिन मुझे अभी तक कोई मैसेज का रिप्लाई नहीं आया आपने स्लिड करा डीएम में आई स्लिड नहीं आई आई मैं पेट के बल स्लिड हुआ सोनम जी अगर आप सुन रही हैं हमारा लड़का बड़ा प्यारा है तैयार है लड़का तैयार है शर्मिला भी है सॉरी शर्मिला भी है और यू नो पाकिस्तान के स्वीट अगर मुझे अगर सोनम से मेरी शादी हो गई इस फिल्म के जरिए मेरा काम खत्म आई डोंट वांट एनीथिंग ओके अगर सोनम से शादी हो गई ठीक है तो आप उसको क्या बोलोगे या क्या दोगे मूड दिखाई में क्या मतलब मुंह दिखाई मैं अपना मुंह दूंगा उसको तो मुंह दिखाई में और क्या दूंगा यार सोनम बाजवा है वो अबे उसको दो मतलब यार मैं उसको चांद दूंगा तारे दूंगा अपना दिल दूंगा उसको मैं उसके लिए जो बोलेगी मैं करने को तैयार वाओ दैट्स नाइस सोनम ऐसे लड़के बहुत कम मिलते हैं जो चांद सितारे आई एम मेसिंग अराउंड बाय द वे ऐसा कोई सीन नहीं आई एम वेरी हैप्पी बीइंग मी नो इट्स गुड टू फॉल इन लव नो नो या इट इज इट्स ब्यूटीफुल टू फॉल एंड आई थिंक इट्स ग्रेट टू आल्सो यू नो बट यू नेवर नो देयर इज अ गुड चांस दैट आई माइट सेटल डाउन सून यू नेवर नो सो इट इज आई थिंक दैट मैं ये आपके शो पे बताया तो बिकॉज़ वी आर वेरी गुड फ्रेंड्स दैट देयर इज अ चांस इट माइट इंशाल्लाह एंड व्हेन इट हैपेंस I promise I'll bring her here with me too. Absolutely, हम ये देखो इतना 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 कच्चा दोस्त है फिर I feel like throwing a जुत्ती. Why? What did I say? तुम गवाह बनो. I'll bring her here to meet you. If it happens, बंदा बोलता है you will be the first one to have my शादी का खाना. I'll bring her here. That's what I said. I'll bring. हाँ शादी का खाना. मतलब मेरे को invite नहीं करेगा. बस